So I'm starting next question number 13. In question number 13, we are having, as observed from the top of a 75 meter high lighthouse from the sea level, the angle of depressions of two ships are 30 degree and 45 degree. If one ship is exactly behind the other on the same side of the lighthouse, find the distance between the two ships. अब हमें given है, एक lighthouse given है, जिसकी height हमें 75 meter given है. उसकी तरफ two ships जो है वो approach कर रही है. So let us suppose this is the lighthouse. Lighthouse की जो हमें height given है, that is 75 meters. Two ships are approaching towards this. These are on the same side of the lighthouse. So आपका figure जो है वो इस तरीके से बनेगा. And angles हमें क्या-क्या given है? These are 30 degree and 45 degree. So अब it's but obvious कि जब हम इन angles को लेते हैं, एक angle हमें 30 degree का given है, दूसरा 45 degree का given है. तो आपको ये मैंने बताया हुआ है, बड़ी वाला angle आपने अंदर की तरफ लेना है, छोटे वाला angle आपने बाहर की तरफ लेना है. So what we are to find out? We are to find the distance between the two ships. So हम क्या करेंगे? इसको x मान लेते हैं, इसको y मान लेते हैं. Height given है, that is given to us 75 meter. And we need to find out the distance between the two ships means we need to find out x. Name दे देंगे हम इसको a, b, then c and naming कर दी हमने इसकी a, b, c, d. अब हमने क्या करना है यहाँ पे we can see the two triangles over here. First triangle है हमारा ABC. And the second triangle is ABD. तो ये दो हमारे इसमें राइट ट्राइंगल्स बन रहे हैं. द फर्स्ट वन इज ए बी सी एंड द सेकंड वन इज ए बी डी. इन दोनों राइट ट्राइंगल्स को लेके वी आर टू फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स. तो हमने क्या करना है, पहले ट्राइंगल ए बी सी ले लेते हैं, इन फ्रंट ए बी सी, सेकंड ट्राइंगल है हमारी ए बी डी. ट्राइंगल ए बी सी में वी आर हैविंग द एंगल 45 डिग्री, परपेंडिकुलर 75. वी तो y की वैल्यू जो है हमारी को यहाँ से मिलेगी, that is tan 45 perpendicular और base कितनी है यहाँ पे, so this is 75 on y, or you can use BC also. So tan 45 is 1, so y अगर मेरे पास 75 meters, ये unit मुझे meters में दिया है, so this is 75 meter. Now we need to find out the this other triangle that we are given to span 30 is equal to perpendicular is again 75 upon we are distance x plus y, जिसमें से y की वैल्यू हम अपनी निकाल चुके हैं 75. tan 30 is 1/3, so this is 75 upon x plus y की वैल्यू यहाँ से निकल कर दूंगी 75. Now x एक unknown quantity रहेगी हमारे पास, तो we need to find out x. Cross multiply करने में, so this is x is equal to 75/3 minus 75/3 minus 1. Now you can put the value of 3 as 1.732. Otherwise you can leave your answer at this point also. And in the end, we will write down that this different distance between ships is 75/3 - 1 meters. So the distance between the two ships. Question number 13. So if any doubt is there, then you can ask the doubt. Otherwise, we will move on to the next.
Now question number 14. A 1.2 meter tall girl spots a balloon moving with the wind in a horizontal line at a height of 88.2 meters from the ground. अब हमें जो है given है कि ground से जो balloon है उसकी height है 88.2 meter. Girl जो है she is 1.2 meter tall. And angle of elevation of the balloon from the eyes of the girl at any instant is given to be 60 degree. So, जैसे हमने कल किया था जो इसमें boy की height दी गई थी, तो जब हम right triangle बनाएंगे, in the same way जो आपकी balloon की height given है from the ground, उसमें से जो girl की height है वो आप करेंगे क्योंकि जो आपका right triangle बनेगा वो girl के eye level पे बनेगा. तो ये हमने बता दिया 1.2 मीटर टॉल बॉय है. उसके बाद मुझे गिवन है कि एट सम डिस्टेंस जो है बलून है एक यहाँ पे दैट इज एट अ हाइट ऑफ 88.2. ये पूरी हाइट 88.2 गिवन है जिसमें से ये गर्ल का क्योंकि आई लेवल से हमें गिवन है एंगल ऑफ एलिवेशन जो 60 डिग्री का बन रहा है. तो इसलिए हमने क्या करते हैं जो हम राइट ट्रायंगल लेके चलेंगे उसके लिए जो हम बलून की हाइट लेके चलेंगे दैट विल बी 88.2 माइनस 1.2 दैट इज 87 मीटर. ये वाला आप इस टोटल हाइट में से सबट्रैक्ट कर देंगे. स्टेटमेंट दोबारा देखो यू आर गिवन दैट द 1.2 मीटर टॉल गर्ल स्पॉट्स अ बलून मूविंग विद द विंड इन अ हॉरिजॉन्टल लाइन at a height of 88.2 meters from the ground. Balloon ki height from the ground you are given as 88.2. Angle of elevation of the balloon from the eyes of the girl at any instant is 60 degree. Uske baad wo kya keh raha hai? After some time, angle of elevation reduces to 30 degree. Kuch time ke baad, jab ye move karta ja raha hai, to kuch time ke baad, jo angle of elevation hai, that reduces to 30 degree. अब यहाँ पे जो है उसने क्या कहा कि balloon is moving with the wind in a horizontal direction. यानी कि जब girl के साथ angle 30 degree का बनेगा तो उस time पे जो height है balloon की वो same. तो यहाँ पे आपके दो triangles एक given लेके चलती है आपको. इसमें आपको जो ये हाइट 87 एंगल जो आपको गिवन है दैट इज 60 और दूसरा जो आपका ट्रायंगल है वो ये वाला लेके चलोगे जिसमें अभी हाइट ये 87 है ये एंगल आपका 30 है. अब निकालना क्या है हमें इसमें वी आर टू फाइंड आउट द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय द बलून ड्यूरिंग द इंटरवल. तो ये डिस्टेंस मैं मान लेती हूँ एक्स है और ये डिस्टेंस मैं मान लेती हूँ वाई है. तो वी आर टू फाइंड आउट द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय द बलून. बलून पहले यहाँ पे था अब इस पोजिशन पे है यानी कि ये डिस्टेंस तो वी आर टू फाइंड आउट दिस वाई. एक्स जो है हमें मिल जाएगा यहाँ से एक्स प्लस वाई आपका बड़े वाले ट्राइंगल के लिए लेके चलोगे. एक्स की वैल्यू जो आई है वो पुट करोगे वाई वेरिएबल रह जाएगा आपके पास एंड यू विल सिंपलीफाई दैट. सो दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 14. जो भी है आप इसमें मेंशन कर देना ए बी सी डी एंड सी द नेम. अब दो ट्राइंगल्स ए बी सी and the other one is BDE. ABC में we are having the theta is 60 degree. So tan 60 is equal to perpendicular is 87. दोबारा मैं आपको ये बता रही हूँ आर्ट टेक केयर ऑफ दिस कि जो हमारा राइट ट्राइंगल बन रहा है वो गर्ल के आई लेवल भी बन रहा है. तो जो गर्ल की हाइट है वो बलून की हाइट फ्रॉम द ग्राउंड में से दैट पोर्शन विल बी सबट्रैक्टेड. तो बलून की हाइट फ्रॉम द ग्राउंड हमें 88.2 गिवन थी इसमें से हमने ये गर्ल की हाइट 1.2 सबट्रैक्ट करनी है
So height of the balloon from the eye level of the girl, that will be 87 meter. So this we have taken as 87. Upon this we are having x. So root 3 tan 16 होता है आपका 87 by x. तो x आ गया 87 by root 3. Rationalize कर लो इसको. So this is 29 root 3 meter. अब दूसरा वाला फाइनल लेके चलेंगे हम बीडीई. बीडीई में दिस बेस इज x plus y, जिसमें से हम x की वैल्यू 29 root 3 ले चुके हैं, दिस वी विल रिप्लेस. तो फाइनल बीडीई में 87 अपॉन x plus y, दिस इज इक्वल टू tan 30. tan 30 इज 1 by 3. x की वैल्यू 29 root 3 plus 1. So here we have used equation 1. Simplify the rules for this one. अगर तुम root 3 की value given है question में, तो you will use that. Otherwise, you will simplify. You will leave it as root 3 only. That will be your answer. Subtract करोगे तो you will get 58 root 3. 58 root 3 meters. So y इसको represent कर रहा है. Y is representing the distance traveled by the balloon during the interval. So this gives 58 root 3 meters. If any doubt is there in this, then you can ask for the doubt. Otherwise, we will move on to the next question. You can raise your hands if any doubt is there. Okay, fine. Then we are moving on to question number 15. Question number 15 may we are having. इसमें हमें गिवन है, अ स्ट्रेट हाईवे लीड्स टू द फुट ऑफ अ टावर. अ मैन स्टैंडिंग एट द टॉप ऑफ द टावर ऑब्जर्व्स अ कार एट एन एंगल ऑफ डिप्रेशन ऑफ 30 डिग्री व्हिच इज अप्रोचिंग द फुट ऑफ द टावर विद अ यूनिफॉर्म स्पीड. 6 सेकंड्स लेटर द एंगल ऑफ डिप्रेशन ऑफ द कार इज फाउंड टू बी 60 डिग्री. फाइंड द टाइम टेकन बाय द कार टू रीच द फुट ऑफ द टावर फ्रॉम दिस पॉइंट. अब गिवन है एक स्ट्रेट हाईवे जो लीड कर रहा है टू द फुट ऑफ द टावर. तो फिगर जब आप बनाएंगे, फिगर आपने ध्यान से बनानी है. So we are given, ये हो गई आपकी टॉवर. स्टेट हाईवे इज लीडिंग टूवर्ड्स द फुट ऑफ द टॉवर. सो मैन स्टैंडिंग एट द टॉप ऑफ द टॉवर ऑब्जर्व्स अ कार एट एन एंगल ऑफ डिप्रेशन. तो एंगल ऑफ डिप्रेशन है क्योंकि, तो ये एंगल हमने ले लिया 30 डिग्री. कार इस डायरेक्शन में मूव कर रही है. And which is approaching the foot of the tower with a uniform speed. 6 seconds later, the angle of the depression of the car is found to be 60. ये distance जो है इसने 6 seconds में travel किया और car जो है वो यहाँ पहुँच गई और angle जो है वो 60 degree का बन गया. Otherwise अगर नहीं समझ आता statement से, तो बड़े वाला angle अंदर की तरफ, छोटे वाला angle बाहर की तरफ. 6 seconds later, the angle of depression of the car is found to be 60 degree. Find the time taken by the car to reach the foot of the tower from this point. अब इस point से यहाँ तक पहुँचने का जो है time है, that we are to find. So I hope the statement is clear to you. हमें building tower given है. Tower की height हमारे पास नहीं है. That we will assume to be h. This is the foot of the tower.
ये 6 सेकेंड्स में जो है डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा है सेम वे में, जैसे हम उसमें ले रहे थे एक को आप x ले लो, दूसरे को आप y ले लो, एंड व्हाट वी आर टू फाइंड द टाइम टेकन बाय द कार टू रीच द फुट ऑफ द टावर फ्रॉम दिस पॉइंट. तो इस पॉइंट से कितना टाइम उसको लग रहा है हमने वो दिस वी आर टू फाइंड आउट. अब हमने क्या करना है यहाँ पे, h गिवन है, 6 सेकेंड्स में इतना डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा है, तो हमें क्योंकि टाइम फाइंड आउट करना है, यानी कि y डिस्टेंस जो है वो अगर 6 सेकेंड्स में ट्रेवल कर रहा है तो x डिस्टेंस कितने सेकेंड्स में ट्रेवल करेगा, दैट वी नीड टू फाइंड आउट. तो हमने क्या करना है, वी आर टू फाइंड आउट द लेंथ ऑफ दिस x. y और x में आप चाहो तो एक रिलेशन फाइंड आउट कर लो, फिर उसमें आप जो है यूनिटरी मेथड यूज कर लोगे. इफ y डिस्टेंस इज ट्रेवल्ड इन 6 सेकेंड्स देन दिस डिस्टेंस विल बी ट्रेवल्ड इन दिस मच सेकेंड्स. तो A, B, and C, and D. Two triangles you can easily see. First one is this one. And the second one. Anyone of you would like to try triangles on the linear A, B, C? And those we can hear on the A, B. हाँ जी, कौन ट्राई करेगा? मेथड आपको मैंने बता दिया है, यू नीड टू फाइंड आउट द रिलेशनशिप बिटवीन एक्स एंड वाई की टर्म्स में हमारे पास रिलेशन आ जाएगा, बिकॉज वी आर हैविंग 3 वेरिएबल्स ओवर हियर. एच भी अननोन है, एक्स भी अननोन है, वाई भी अननोन है. सो व्हाट वी विल डू, हम x और y में एक रिलेशन निकाल लेंगे, उसके बाद यूनिटरी मेथड यूज करेंगे कि y डिस्टेंस इज ट्रेवल्ड इन 6 सेकेंड्स, तो जो आपकी x की वैल्यू आई होगी दैट डिस्टेंस इज ट्रेवल्ड इन, यूनिटरी मेथड होगा आपका. सो हाउ टू डू, एनी वन ऑफ यू कैन ट्राई. ट्राइंगल एबीसी लो, क्या आएगा इसमें, यू कैन रेज योर हैंड्स विद इट. ट्राइंगल एबीसी में व्हाट यू विल टेक, एच गिवन है, एक्स गिवन है, थीटा 60 डिग्री गिवन है. tan 60 इज इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो √3x इज इक्वल टू आ गया आपके पास यहाँ पे h, h की वैल्यू आ गई √3x. अब हमने क्या करना है, वी नीड टू फाइंड आउट द ट्रायंगल एबीडी हम लेंगे, तो इसमें इसमें tan 30 इज इक्वल टू h अपॉन x प्लस y, सो दिस इज 1/3 इज इक्वल टू, यहां से आप h की वैल्यू √3x इसमें पुट करोगे अपॉन में x प्लस y, तो यहां से हमारे पास x और y की टर्म्स में रिलेशन आ जाएगा, x plus y is equal to 3x, so y is equal to 2x. यानी कि y distance जो है, that is double of this x. मैंने जो figure बनाई है, it means जो अगर हम इसके according to देखें, तो जो हमारी exact figure बनेगी, उसमें ये वाला point जो है, that will be 4. तो ये आपका 60 degree आएगा, this distance. तो y जो डिस्टेंस है वो आपका ट्वाइस ऑफ x आ गया. अब y डिस्टेंस मींस अगर वो डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है 6 सेकेंड्स में, तो 1 ट्रेवल करेगा 6/2x में, तो x डिस्टेंस हमें निकालना है कितने टाइम में ट्रेवल हो रहा है, तो x डिस्टेंस इज ट्रेवलिंग 6/2x into x यानी 3, और टाइम हमें भी सेकंड्स में गिवन था, तो दिस इज 3 सेकंड्स. तो यहां आप पूरा प्रॉपर वे में लिख देना, डिस्टेंस y इक्वल टू dx इज ट्रेवल्ड इन टाइम इक्वल टू 6 सेकंड्स, डिस्टेंस 1 इज ट्रेवल्ड इन 6/2x, तो डिस्टेंस x इज ट्रेवल्ड इन 3 सेकंड्स. So this was your question number
15. कुछ बुक्स में उन्होंने यूनिफॉर्म स्पीड को वी लेके या टी लेके भी मल्टीप्लाई करके किया होगा, तो यू नीड नॉट गो फॉर दैट मेथड. दिस वन इज क्वाइट सिमिलर सिंपल, क्योंकि ये आप करते आ रहे हो, हर क्वेश्चन में दो ट्राइंगल्स ऐसे ले ही रहे हो. यहाँ हमने बस क्या करना है कि हमें y डिस्टेंस दिया हुआ है 6 सेकेंड्स में, तो y को हम x की टर्म्स में निकाल देंगे. अब y डिस्टेंस 6 सेकेंड्स में ट्रेवल कर रहा है, y किसके इक्वल है 2x के. तो 1 जो है मीटर या जो भी आपका यूनिट गिवन है, 1 जो है यूनिट ऑफ डिस्टेंस विल बी ट्रेवल्ड इन 6/2x टाइम, एंड x यूनिट ऑफ डिस्टेंस विल बी ट्रेवल्ड इन 6/2x इनटू x. ये आपका यूनिटरी मेथड आप फिफ्थ या सिक्स्थ से यूज करते आ रहे हैं, तो दैट वी हैव यूज्ड. सो इट मींस दैट इट विल टेक 3 सेकंड्स टू रीच द फुट ऑफ द टावर फ्रॉम दिस पॉइंट. सो दिस वाज योर क्वेश्चन नंबर 15. नाउ मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 16. क्वेश्चन नंबर 16 में अगर हम एज पर देखें तो टर्म 1 में कि हमारा कॉम्प्लीमेंट वाला जो था ट्रिग्नोमेट्री में, दैट पार्ट वाज डिलीटेड. तो उससे अगर हम लिंक करें तो दिस शुड बी डिलीटेड, बट वी आर नॉट गोइंग टू टेक एनी काइंड ऑफ रिस्क, तो वी विल डू दिस क्वेश्चन. हमें जो है सिर्फ इसमें जो कंसेप्ट है वो ये लगाना है कि टेन ऑफ 90 माइनस थीटा जो है दैट इज इक्वल टू कॉट थीटा. तो बुक में ही चाहे आप क्वेश्चन पे आगे लिख लो, टेन ऑफ 90 minus theta is cot theta. Yes, Sir Jovan. Okay, fine. Then next question number 16 we are having. In question number 16 we are having the angle of elevation of the top of a tower from two points at a distance of 4 meter and 9 meter from the base of the tower and in the same straight line with it are complementary. So ye cheez hame given hai har jopan. I think now this roll number 15, bache, I understood that that was a fake ID. So no need to worry, you can lower your hand. Fine, thank you. So question number 16 mein, angle of elevation of the top of a tower from two points at a distance of 4 meter and 9 meter from the base of the tower and in the same straight line with it are complementary. अब यहाँ पे हमें क्या given है, angle of elevation given है. Angle of elevation किसका given है, ऑफ द टॉप ऑफ अ टावर फ्रॉम टू पॉइंट्स. दो पॉइंट्स से हमें डिस्टेंस गिवन है, एंगल ऑफ एलिवेशन गिवन है. पॉइंट्स आर एट अ डिस्टेंस ऑफ 4 मीटर एंड 9 मीटर फ्रॉम द बेस ऑफ द टावर. तो ये मुझे टावर गिवन है. तो सेम स्ट्रेट लाइन में आई एम गिवन टू पॉइंट्स जिनके एंगल ऑफ एलिवेशन क्या गिवन है हमें कॉम्प्लीमेंट्री. अगर एक मैं थीटा लेती हूँ तो दूसरा क्योंकि इसका कॉम्प्लीमेंट्री है, दैट विल बी 90 माइनस थीटा. उसके बाद वो क्या कह रहा है, पॉइंट्स जो है दे आर एट अ डिस्टेंस ऑफ 4 मीटर एंड 9 मीटर फ्रॉम द फुट ऑफ द टॉवर. तो 4 मीटर के डिस्टेंस पे और 9 मीटर के डिस्टेंस पे दोनों पॉइंट्स हमें गिवन है फ्रॉम द फुट ऑफ द टावर, और उनके जो एंगल ऑफ एलिवेशन है विद द टॉप ऑफ द टावर दैट आर गिवन टू बी कॉम्प्लीमेंट्री. तो एक अगर मैंने थीटा लिया है द सेकंड विल बी 90 माइनस थीटा. नाउ द नेक्स्ट क्या कह रहा है वो हमें, प्रूफ दैट द हाइट ऑफ द टावर इज 6 मीटर. तो मुझे कैलकुलेट करनी है ये हाइट ऑफ द टावर. I have to show that this is equal to 6 meters. So height of tower is that is 6 meters. अब हमने क्या करना है यहाँ पे,
कॉम्प्लीमेंट्री के लिए क्योंकि हमें देखो यहाँ पे बेस गिवन है, हमें यहाँ पे परपेंडिकुलर गिवन है, तो परपेंडिकुलर और बेस जो है दैट इज लिंक्ड टू टेन, तो टेन थीटा आ जाएगा। यहाँ पे क्या है, टेन ऑफ 90 माइनस थीटा, तो इसीलिए मैंने आपको कहा कि बुक में भी आप इसको लिख लो, टेन ऑफ 90 माइनस थीटा इज कॉट थीटा, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री वाला वैसे आपका डिलीटेड पार्ट है, बट वी वॉन्ट टेक एनी काइंड ऑफ रिस्क। तो एक ये छोटा सा कंसेप्ट है, तो यू कैन लर्न दिस कि टेन ऑफ 90 माइनस थीटा कॉम्प्लीमेंट्री है ये, तो दैट इज इक्वल टू कॉट थीटा। अब दो ट्राइंगल्स अगेन यू कैन सी क्लियरली, दिस इज ए बी सी, तो ये ट्राइंगल होगी हमारी ए बी सी एंड द अदर वन इज ए बी। सो जैसे अभी तक क्वेश्चन करते आए हैं, इन ट्राइंगल ए बी सी और दूसरी है इन ट्राइंगल ए बी डी। अब जैसे हम उसमें लेते थे, यहाँ पे भी सेम वे में हमने लेके चलना है कि जो हम लेके चलते हैं दो वैल्यूज निकाल लेते हैं, जैसे एच की हमने टर्म्स में या यहाँ पे जैसे थीटा की टर्म्स में जो हम दो वैल्यूज ले लेंगे, बाकी में हम क्या करते थे एक वैल्यू दूसरे में पुट करते थे, यहाँ हम क्या करेंगे दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। तो ट्राइंगल ए बी सी में टैन थीटा इज इक्वल टू एच बाय फोर आ जाएगा, और ट्राइंगल ए बी डी में यू विल बी हैविंग टैन ऑफ 90 माइनस थीटा, दिस इज इक्वल टू एच अपॉन 9। तो टैन ऑफ 90 माइनस थीटा इज कॉट थीटा, cot theta को I can write down as 1 upon tan theta, equation number 2, equation number 1। अब मुझे क्योंकि height of the tower निकालनी है, तो it means I have to eliminate this theta, तो या तो यहाँ direct दोनों को multiply कर लो, otherwise आप क्या करो यहाँ से tan theta की value यहाँ पे put कर लो, then cross multiply कर लो, जैसे आपको convenient लगता है you can go for that। तो using 1 into या multiplying 1 into जैसे मर्जी करना, तो tan थीटा h by 4 यहाँ पे पुट कर देंगे, so this will be 4 by h, 1 upon था, तो h upon 4 ये reverse हो गया आपका, and this is h by 9, यानी कि h square is equal to 36, यानी कि h is equal to 6, h की height को represent कर रहा है, तो you are to take the positive value only। नेगेटिव वैल्यू जो है, क्योंकि हाइट कैन नेवर बी नेगेटिव, तो नेगेटिव आपने नहीं लेनी है, एच इज इक्वल टू 6, यही चीज हमें शो करनी थी दैट द हाइट ऑफ द टावर इज 6 मीटर। सो हाइट ऑफ द टावर इज 6 मीटर। सो दिस वाज योर क्वेश्चन नंबर 16। सो विद दिस दिस चैप्टर इज ओवर। If anyone is having any doubt, so you can raise your hand and ask your doubt. Otherwise, in the next period, today we are having the second period also. In the next period, we will start with the chapter number 13, surface area and volume. So, in between, jo aapka break hoga, if you will be free at that time, so aap us time pe apne jo formulae hain, wo revise kar sakte ho, cube, cuboid, cylinder. Sphere, hemisphere or cone wale, so that you can revise. उनके surface area, lateral surface area और volume. एक बार मैं table भी बनवाऊंगी वैसे आपको, but still you should know क्योंकि 9th में भी same हमने use किए होंगे, so that you can easily use. So now 1 minute more is left. If anyone is having any doubt, then you can ask for your doubt.